हेलो दोस्तों, एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है कि जब भी कोई पर्सन हमारे सामने उबासी लेता है तो हमें भी उबासी आने लगती है। ये सिर्फ हमारे साथ ही नहीं होता है बल्कि 75% लोग ऐसे हैं दुनिया में जिनको उबासी शब्द पढ़ने और सुनने मात्र से ही उबासी आने लगती है। क्या आपको भी उबासी आई? कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर करिएगा। अगर नहीं आई तो कभी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।